कभी गलती से भी इन 4 जानवरों को कत्ल न करना, वरना आपको इस जुर्म की बहुत बड़ी सजा दी जाएगी। हजरत इब्ने अब्बास बयान करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि नंबर 1 पर चींटी है, क्योंकि चींटी हर वक्त अल्लाह ताला का जिक्र करती रहती है। नंबर 2 पर शहद की मक्खी है, जो शहद बनाती है और अब इससे कैंसर तक का इलाज मुमकिन है। नंबर 3 पर छोटी चिड़िया है, क्योंकि ये छोटे परिंदे हर वक्त अल्लाह का जिक्र करते रहते हैं। जब आप इनका शिकार करोगे तो आपको इनमें से एक लुकमे का गोश्त भी नहीं मिलेगा। नंबर 4 पर हुदहुद है। भले इस्लाम में खाना जायज है, मगर इस परिंदे के अंदर इतना गोश्त नहीं कि यह आपका पेट भर सके। हदीस पसंद आए तो लाइक कीजिए।